आसमान के बादशाह भारत के 3 सबसे घातक फाइटर जेट्स सुखोई 30 MKI, तेजस और राफेल। सुखोई 30 MKI रूस और भारत द्वारा विकसित एक ताकतवर लड़ाकू विमान है जिसकी गति 2120 किलोमीटर प्रति घंटा और मारक क्षमता 8000 किलोमीटर तक है। तेजस भारत में बना हल्का और तेज लड़ाकू विमान है जिसकी गति 2205 किलोमीटर प्रति घंटा है। 3000 किलोमीटर तक रेंज है। यह आधुनिक तकनीक से लैस है। राफेल फाइटर जेट जिसकी गति 1912 किलोमीटर प्रति घंटा और युद्धक रेंज 3700 किलोमीटर है। इसमें मेटियोर और स्कैल्प मिसाइलें लगी हैं जो इसे और खतरनाक बनाती है। ये तीनों विमान भारतीय वायुसेना की ताकत और सुरक्षा